अनबॉक्सिंग करने वाले हैं। तो अनबॉक्सिंग में हम लोग क्या करने वाले हैं उसे जानने से पहले लाइक, शेयर, कमेंट, सब्सक्राइब, हिट द बेल आइकन एंड चालू करते हैं आज का फाड़ू अनबॉक्सिंग वीडियो। तो गाइस, आज मैं अनबॉक्सिंग करने के लिए लाया हूँ वो है ये है हमारा पिकॉक टॉयज एंड गेम्स कंपनी का लेगो सेट। तो इसे मैंने बहुत दिनों पहले खरीदा था, एक दो बार मैं इससे खेल भी चुका हूँ, पर मैं सोचा एक बार इसे दिखा ही कैसा होता है। तो गाइस, यहाँ पे हम लोग इसे लेके आ चुके, बहुत मस्त है। यहाँ पे लिखा भी हुआ है कुछ कुछ, ये देख सकते हैं आप। यहाँ पे स्मार्ट ब्लॉक्स और यहाँ देख सकते हैं कंपनी का नाम भी है पिकॉक टॉयज एंड गेम्स कंपनी। तो यहाँ पे बहुत कुछ है इसमें, पर आज हम लोग इससे बहुत कुछ करने वाले। पहले मैं आप लोग को दिखाऊंगा इसमें क्या क्या होता है, कैसे होता है, क्या क्या किस काम आता है, और हम लोग फिर उस एक घर बना के भी देखेंगे। यही वाला बनाएंगे। तो यहाँ मैं कोई भी एक घर बनाएंगे हम लोग और उसे आपको दिखाएंगे भी। तो चलिए इसे शुरू करते हैं इस वीडियो को। तो मैंने आपको बोला था ये रहा, इसे खोलने वाला हूँ मैं। 3, 2, 1 खुल गया और सारा सामान उधर चला गया गाइस। मैंने भी सीधा किया था इसलिए इनसाइड कर रहा हूँ। यहाँ पे आप देख सकते हैं क्या है कुछ। तो यहाँ पे ये रहे इंस्ट्रक्शंस। यहाँ पे दिया हुआ है कि क्या क्या, मतलब कौन कौन सा कितना। देखिए 1 2 3 4 नंबर दिया हुआ है सब में, और यहाँ पे लिखा भी हुआ है 1 कितना पीस है, 2 कितना पीस है, ऐसे 1 2 3 4 5 6 7 8 ब्ला ब्ला ब्ला। तो यहाँ बहुत कुछ है। फ्लावर्स है 32 फ्लावर्स, ये तो छोटे छोटे देख रहे हैं ना, वाइट ब्लू रेड ऐसे। और गेट तो नहीं, फ्लावर्स 32 नहीं है, फ्लावर्स का नंबर 32 है, सॉरी भाई 32 4 पीसेस, 4 पीस है। दोनों ये सब बात नहीं करते। यहाँ पे देख सकते हैं आगे में क्या बना हुआ है, पिकॉक टॉयज एंड गेम कंपनी, और जो लिखा हुआ था यहाँ पे लिखा हुआ है स्टेप बाय स्टेप गाइड। यहाँ पे हमें सिखाने वाला है। यहाँ पे है अलग अलग घर के ये अलग अलग चीज़, स्टेप 1 स्टेप 2 3 4 5 ऐसे करके पूरा यहाँ पे। उसके बाद यहाँ थोड़ा सा डेकोरेशन ये सब करके यहाँ पे कुछ दिया हुआ है कि हम लोग और भी ऐड कर सकते हैं, जैसे अपना ये। पर आज हम लोग कुछ मस्त बनाने वाले हैं। सबसे पहले हम लोग आपको दिखाते हैं ये क्या क्या है। यहाँ पे आप देख सकते हैं शुरुआत में दिया हुआ है ये जो ग्रीन कलर का पैड है। तो गाइस, यहाँ पे हम लोग बनाने वाले हैं अभी इससे कोई ना कोई, तो हम लोग यहाँ पे चीज बनाने वाले हैं, आप देख सकते हैं। तो हम लोग जो भी बनाने वाले हैं कुछ एक एडजस्ट कर लो। हाँ, अभी आपको दिख रहा होगा अच्छे से। हाँ, तो यहाँ जो भी हम लोग बनाने वाले हैं वो सिर्फ इसी से बनाएंगे, हम लोग कोई और यूज नहीं कर रहे हैं। और मतलब मेरा जो कैमरा है उसको थोड़ा सा एडजस्ट कर, हाँ दिख रहा है। हाँ, तो यहाँ पे जो बनाने वाले हैं वो इसी से बनाएंगे। यहाँ पे सबसे पहले हम लोग देखने वाले हैं हम लोग क्या बनाने वाले हैं। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले ये तो हम लोग नहीं बनाएंगे। मैं क्या सोच रहा हूँ कि ये वाला जो घर दिख रहा है, ये वाला जो घर है इसको बनाते हैं हम लोग। तो इसको बनाना है तो बहुत ज्यादा इजी पर मुश्किल, पर हम लोग ये घर अब नहीं बनाएंगे। हम लोग इससे पहले सबसे पहले में ये यहाँ पे भी दिया है, उसके डब्बे पे भी दिया होगा, ये वाला जो घर है इससे हम लोग बनाने वाले हैं। तो चलिए मैं जब तक बना रहा हूँ आप लोग देखिए उसका टाइम लैप्स। यहाँ पे बनाते बनाते बहुत हालत खराब है ऐसे, खासकर जो नहीं अभी तक मैंने सिर्फ इतना बनाया, मतलब इसका बॉर्डर भी पूरा नहीं बनाया है, जैसे जल्दी बनाते हैं गाइस। यहाँ पे देख सकते हैं अभी हम लोग फर्स्ट स्टेप पे कितना कम कर चुके हैं।
तो गाइस मैं कहना चाहूंगा कि इसे बनाना बहुत मुश्किल है। और गाइस सबसे पहली बात, ये 5 साल से ऊपर के बच्चों के लिए, तो अगर आप 5 साल से नीचे हैं तो इसे बनाने की कोशिश ना करें, क्योंकि 5 साल के से नीचे के बच्चों को थोड़ा सा अकल नहीं होता, तो वो लोग मतलब आप लोग समझ ही सकते हैं क्या करना चाह रहे हैं, वो लोग नहीं बना पाएंगे, वो लोग से टूट जाएगा। तो वापस से आप शुरू करते हैं। तो गाइस यहाँ पे मैंने ऐसा तो बना लिया है, अभी आप लोग देख सकते हैं, बहुत मस्त लग रहा होगा। अभी आगे हम लोग चलने वाले हैं सेकंड स्टेप पे, जो कि है ये वाला। यहाँ पे हम लोग को दरवाजा 3 खिड़की चाहिए। तो गाइस मैं क्या सोच रहा हूँ, ज्यादा खिड़की रखने की जरूरत नहीं है, तो मैं सिर्फ एक आगे की खिड़की रखूंगा, बाकी दोनों को हटा दूंगा, वहाँ पे ब्लॉक्स लगा दूंगा। गाइस सेकंड स्टेप के बाद हम लोग को यहाँ पे थर्ड स्टेप करना है, फिर फोर्थ स्टेप, फिर फिफ्थ, उसके बाद भी 6, 7, 8, 9, 10, 11 स्टेप से गाइस बहुत ज़्यादा टाइम लगने वाला है। चलो टाइम लैप्स से कुछ भी हो सकता है, चलिए देखते हैं वापस से टाइम लैप्स। अभी यहाँ पे मुझे बस एक सेकंड आप लोगों को दिख रहा होगा, कैमरा में टिक लो। हाँ, तो यहाँ मुझे बस एक लास्ट पीस यहाँ लगाना है, जो कि ये रहा मेरे हाथ में। से यहाँ बस मुझे ऐसे लगा देना है। अभी ये स्टेप कंप्लीट नहीं हुआ है, कांग्रेचुलेशंस। कैसे अभी इसमें हम लोग को एक दरवाजा यहाँ लगाना है। दरवाजा दरवाजा दरवाजा, एक सेकंड गाइस, मिल नहीं रहा दरवाजा। हाँ मिल गया, ये है इसका दरवाजा। इसे मैं फटाफट यहाँ लगा देता हूँ, ऐसे एक थोड़ा सा संभाल, ऐसे। हाँ बिल्कुल ऐसे, परफेक्ट। तो नहीं लगाया, परफेक्ट तो नहीं लगा है, पर लग गया। ये देखो गाइस, दरवाजा भी इस घर का लग चुका है। अभी बहुत काम गाइस, अभी मुझे एक और लेयर बनाना है जिसमें एक खिड़की लगना है। सबसे पहले खिड़की निकालता हूँ, ये रही वो खिड़की। सॉरी गाइस, ये नहीं थी, ये थी क्या गाइस? एक सेकंड, मेरी खिड़की आ गई गाइस, मैं इसलिए बोल रहा था। देखो मुझे क्या मिला है, देखो इसमें एक जो व्हाइट वाला है वो, अब तो रेड वाला भी गायब हो गया। एक सेकंड गाइस रुको, मेरे पास इसके जो पार्ट्स है वो तो हैं, जो निकले हैं, पता नहीं कैसे निकल गए गाइस, लाने वाले में हो गया होगा गाइस, क्या बताऊं, बहुत मुश्किल चीज है गाइस। एक सेकंड रुकिए, अरे यार मैं दूसरा खिड़की निकाल रहा हूँ गाइस, जैसे मैं एक दूसरा खिड़की निकाल के आता हूँ। और यार फाइनली मुझे एक खिड़की तो मिल तो चुकी है गाइस, इसे मैं यहाँ लगा दे रहा हूँ। यहाँ मैंने लगा तो दिया, पर गाइस इसके आगे आप लोगों को नहीं देखने मिलेगा। मिलते हैं आप लोग से नेक्स्ट पार्ट में। तो अगर आप लोग चैनल पर न्यू थे तो सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। तो गाइस अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज सपोर्ट करो गाइस। तो पार्ट 2 जल्दी आने वाला है गाइस, उसके लिए रेडी रहिएगा, मजा आएगा। यो गाइस, बाय बाय।